अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, आदाब दोस्तों। हमारे एडवांस होम्योपैथी के एडवांस ट्रीटमेंट में आप सबों का स्वागत है, वेलकम है। दोस्तों, आ गया है सर्दी और सर्दियों में सब सर्द से परेशान हैं। सर्दी जुकाम से परेशान है, बच्चे, बूढ़े, जवान, औरत, मर्द सब परेशान हैं। तो मैं आसान सोल्यूशन, आसान होम्योपैथिक कुछ मेडिसिन आप सबों के लिए लेके आया हूँ। मैं पहले आप लोगों से निवेदन करता हूँ, गुजारिश करता हूँ कि जो भी दोस्त हमारे चैनल से नए जुड़े हुए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि अगले मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी के साथ पहुंच जाए। तो लो, मैं अब शुरू करता हूं। मैं स्टेप बाय स्टेप बोलूँगा, प्लीज़ आप सभी ध्यान से सुने। दोस्तों, ये कोरेजा या कॉमन कोल्ड आमतौर पर 5 साल से नीचे बच्चों में ज़्यादा परेशान करता है। किसी के नाक बहते हैं और किसी का सीना घर घर आवाज़ होता है। इसलिए मैं कुछ आसान सलूशन आप सबों के लिए लेके आया हूँ। प्लीज़ आप सब परेशान होने की कोई बात नहीं है। होम्योपैथी का बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट मैं आप सबों के लिए लेके आया हूँ। इससे बचने के लिए मफलर, हीटर, गरम वाला कपड़ा सभी कोई इस्तेमाल करें और गर्म पानी पिएं तो बहुत ही अच्छा है इससे बचने के लिए। और चूँकि मौसम है तो मौसम में सब किसी को मौसम का कुछ तकलीफ़ात तो होता ही है, तो किसी को इसका लाभ भी होता है। तो दोस्तों, कोई मज़े लेते हैं और किसी को परेशानी होता है, यह हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आता ही रहेगा। बहरहाल इनका सलूशन मैं लेके आया हूँ। दोस्तों, अगर सर्दी बहुत ज़्यादा किसी को हो और साथ में मने नाक से बहना शुरू कर दे किसी बच्चों का या जवान या बूढ़ों का, इसका सबसे अच्छा मेडिसिन आपको मैं बोलना चाह रहा हूँ, आर्सेनिकम एल्बम आप यूज कर सकते हैं। आर्सेनिकम एल्बम बहुत ही कॉमन मेडिसिन है, साथ में एलियम शिफा बहुत ही कॉमन मेडिसिन है। दोस्तों, दूसरा नंबर, कोरेजा के साथ अगर बहुत ही गहरा बलगम हो, गहरा बलगम और एलोइज डिस्चार्ज, मतलब कलर जो है उसका बलगम का वो एलोइज हो, तो आयोडियम बहुत ही अच्छा मेडिसिन है। दोस्तों, ये सब कोई ध्यान में रखें। दोस्तों, कॉमन कोल्ड या कोरेजा बहुत ज़्यादा छींक आता है। कहीं से हम आए हैं मॉर्निंग में तो हमको बहुत ज़्यादा छींक होता है, स्नेजिंग होता है, तो जिसकी वजह से हम एकोनाइट भी दे सकते हैं। कोरेजा विथ इरिटेटिंग आइज, हमारा आँख जलता है। अगर सर्दियों में अक्सर देखा जाता है कि साथ साथ आँख भी जलता है और नाक भी बहना चालू रहता है, नाक बहता रहता है। तो ऐसे हालात में हम यूफ्रेशिया भी दे सकते हैं। दोस्तों, कोरेजा विथ नोशिया, कोरेजा के साथ जी मत लाना। आदमी बहुत परेशान होते हैं, जी मत लाता है, जिसके वजह से हम इपिकाक भी दे सकते हैं। दोस्तों, ड्राई कफ विथ ब्लॉक नोज, मैंने नोस्ट्रिल जो नोज का है ये ब्लॉक हो जाता है, तो जिसके वजह से हम ब्राइनिया भी यूज कर सकते हैं। दोस्तों, मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और मैं मोबाइल नंबर दे दूंगा। किसी किस्म का भी दिक्कत हो तो ज़रूर कॉल करें। चूँकि मैं ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं बनाना चाह रहा हूँ ताकि आप बोर ना हो जाए। खुदा हाफिज़, जय हिंद।